30 साल जीने के बाद पता चला कि फलों को सही तरीके से कैसे काटा जाता है। लेकिन उससे पहले आपको ये डॉग क्यूट लग रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। मौसम्बी के सिर और नीचे का हिस्सा काटें, फिर पतली परत काटें, बीच में एक कट लगाएं, हल्का सा छिलके को चीरें, नसों के बीच से गूदे को आराम से निकालें। आम को बीच से घुमावदार कट लगाएं और हल्के से घुमाकर गूदा निकालें। इसे चम्मच से खाएं, मजा दोगुना हो जाएगा। संतरा के ऊपर और नीचे के हिस्से को काटें, इसे लंबाई में आधा काटें, फिर चौड़ाई में काटें, टुकड़ों को खींचकर अलग कर लें। इसे बिना हाथ चिपचिपे किए खाया जा सकता है। अनार के ऊपरी हिस्से में चौकोर कट लगाकर ढक्कन की तरह खोलें, फिर नसों के साथ लंबाई में एक कट लगाएं। इसे हिस्सों में तोड़ें और अंदर की नसों को हटा दें। अब आराम से अनार के दानों को निकालकर खा सकते हैं।